हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। हम गाने जा रहे हैं सत्संग भजन। तो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना जरूर करना। चलो स्टार्ट करते हैं। मेरी सासुली पूछे रोजे है रोजे, क्या करने गई थी सत्संग में। मेरी सासुली पूछे रोजे है रोजे, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे माती भी तेरे पिता भी तेरे, माती भी तेरे पिता भी तेरे, तेरे सरवण जैसा वीर हो वीर, क्या करने गई थी सत्संग में। तेरे सरवण जैसा वीर हो वीर, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे जन्म के साथी माता पिता है, जन्म के साथी माता पिता है, भांति भरने को वीर हो वीर, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। अरे भांति भरने ने वीर हो वीर, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। मेरी सासू पूछे रोजे रोजे, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे सासू भी तेरे ससुर भी तेरे, सास भी तेरे ससुर भी तेरे, तेरे जोड़ी का भरता रे भरता रे, क्या करने गई थी सत्संग में। तेरी जोड़ी का भरता रे भरता रे, क्या करने गई थी सत्संग में। मेरी सासुल पूछे रोजे हो रोजे, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे सेवा करने को सास ससुर है, सेवा करने को सास ससुर, मेरा मतलब के भरता रे भरता रे, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। मेरे मतलब के भरता रे भरता रे, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। मेरी सासुली पूछे रोजे हरि रोजे, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे बेटी भी तेरे बेटा भी तेरे, बेटी भी तेरे बेटा भी तेरी, दोनों मुट्ठी भरी पूरे भरी पूरे, क्या करने गई थी सत्संग में। तेरी दोनों मुट्ठी भरी पूरे भरी पूरे, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे ब्याह कर दूं बेटी ले जागो जमाई, ब्याह कर दे बेटी ले जागो जमाई। मेरे बने पड़ोसी पूत हरि पूत, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। मेरे बने पड़ोसी पूत हरि पूत, गुरु ज्ञान मिले से सत्संग में। मेरी सासुली पूछे रोजे हरि रोज, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे अन्न भी तेरे धन भी
शरीर है, हो शरीर है, क्या करने गई थी सत्संग में, तेरा कोमल जैसा शरीर है, शरीर है, क्या करने गई थी सत्संग में। अरे अन्न भी बट जा, धन भी बट जा, अन्न भी बट जा, धन भी बट जा, मेरा एक मुट्ठी हुआ शरीर है, ओ शरीर है, गुरु ज्ञान मिले है सत्संग में, मेरा मुट्ठी हुआ शरीर है, ओ शरीर है, गुरु ज्ञान मिले है सत्संग में। अगर आपको अच्छा लगा हो भजन हमारा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। चलो देखूं जाके कैसी आवाज आई। बीच में मेरी सांस तो फूल रही है, क्या करूं। आपने तो लंबा चौड़ा बना दिया, 6 मिनट का है। तो बस और क्या कर, मैं बस कहूँ बार बार है जान आप बनाओ तो इतना जितना भजन होगा उतना ही तो कब आएगा। तब छोड़ देगा ना बीच में।